नमस्ते जी, कैसे हो, क्या कर रहे हो, क्या हाल चाल, ठीक है आ रहा है। और क्या तो 11 बनने लग गया रात को, 11:15 हो गया। आप लोग क्या कर रहे हो, ठीक हो? रोटी पानी खा लिया? मैं तो रोटी खा रहा, आप लोग खाया कि नहीं? और आ रहे में हो? और क्या कर रहे हो, कैसे हो, ठीक है सारे? और कहाँ से देख रहे हो? लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना मेरा यूट्यूब चैनल छोटा सा ब्लॉग। और सब कुछ बढ़िया हो गए, ठंडा होने लग गया, ठंडा होने लग गया। अब अभी तो होटल के अंदर तो गर्मी है, बाहर तो थोड़ा ज़्यादा ही ठंडा है अभी। तो दिल्ली में तो अभी ठंडे होने लगे, अब ज़्यादा पहले से भी थोड़ा ज़्यादा ही है दिवाली से। अभी रोटी खा रहा हूँ, 2 रोटी, करेला की सब्जी एंड कढ़ाई पनीर मिक्स। हाँ, ओके, बाय बाय।